अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राव इमरान और आप देख रहे हैं रॉस ऑफ कैटल ट्री एडवाइस। आजकल के मौसम के हिसाब से जो मामला चल रहे हैं, बीमारियां चल रही हैं, मसलन ये कि सांस की प्रॉब्लम हो रही है बकरों को, नाक उनकी बहने लगती है और उनका जो है वो कुछ को दस्त हो जाते हैं और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो उन सब चीज़ों के लिए हमने आज आपको एक हर्बल रेमेडी हमने बनानी है, उसके बारे में आपको बताएंगे उसमें क्या क्या चीज़ें हैं और उसका क्या फ़ायदा होता है। तो अभी आपको हम उसको दिखाएंगे कि हम किस तरीके से तैयार करते हैं। तो वो हर्बल रेमेडी जो है, यानी कि जो देसी नुस्खा है, वो बहुत अच्छा है, बहुत कारगर है। तो हमारे साथ रहिए। अच्छा जी, ये कहवा बनाने के लिए आपको जो है वो ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, ये चीज़ें चाहिए होंगी। सबसे पहली चीज़ तो आ गई आपके पास लौंग, जो आम लौंग घर में इस्तेमाल होती है। आप ये लौंग अपने हिसाब से ले लीजिए। मैं क्योंकि ज़्यादा बना रहा हूँ इसलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी ली है। आप अगर 1 लीटर का बना रहे हैं ये कहवा, तो आप उसके अंदर 5-6 लौंग बहुत होती हैं आपके लिए। 5 लौंग ले लें आप। उसके साथ आप जो है वो ये अजवाइन है, कैरम सीड्स, एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसके अंदर। तो ये आप जो है वो 1 चमची ले लीजिए। 1 लीटर कहवे के लिए, मैं 1 लीटर पानी के लिए बता रहा हूँ आपको। मेरी ये क्वांटिटी ज़्यादा है क्योंकि मैं ज़्यादा बना रहा हूँ अभी। इसके साथ फिर आप ये हल्दी ले लीजिए। हल्दी जो है ये आम हल्दी जो घरों में इस्तेमाल होती है पिसी हुई, आपने ले लेनी है 1 चमची। ठीक है जी। इसके साथ आपने नमक ले लेना है, ये भी 1 चमची आप ले लीजिए। और ये जो आपको लकड़ी टाइप की चीज़ नज़र आ रही है, ये गिलो है। गिलो जो है ये बेसिकली एक पौधा होता है जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉपर्टीज़ होती हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम को ठीक करने के लिए, यानी कि सांस की प्रॉब्लम अगर हो जाए, बुखार के लिए। तो ये बेसिकली आपको ताज़ा भी मिलता है, अगर आप अपने घर में लगा लें, अपने फार्म पे लगा लें, इसकी बेल होती है। और अगर आप ताज़ा आपको ना मिले तो आप इसको पंसारी की दुकान से जो है वो ले सकते हैं। तो ये फिर बता देता हूँ। 5 इंग्रेडिएंट्स ये हैं आपके। लौंग हो गई, अजवाइन हो गई, हल्दी हो गई, नमक हो गया और गिलो हो गया। और इसके साथ जो हमारे पास छठा जो इंग्रेडिएंट है वो ये है, और ये है क्रश्ड गार्लिक और जिंजर का पेस्ट। बेसिकली ये पेस्ट नहीं, ये हमने क्रश किया था, तो इसको हमने फ्रीज़र में रखा था तो ये जम गया। तो आप जो है वो ताज़ा भी ले सकते हैं। लहसुन ले लीजिए, 4-5 कलियाँ लहसुन की ले लें। एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लीजिए 1 लीटर पानी के लिए, मैंने ज़रा ज़्यादा लिया ये। तो ये चीज़ें हैं, और ये चीज़ें हम जो है वो इनको उबालेंगे। तरीक़ेकार इसका ये होगा, मैं भी आपको बताता हूँ। ठीक है जी, ये हमने पानी रख दिया चूल्हे के ऊपर। ये ज़रा ज़्यादा है पानी में क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहा हूँ, हमारे पास बकरे ज़्यादा हैं और आजकल मौसम जो है वो ख़राब है, तो इसलिए हम इसको बना रहे हैं। तो ये इंग्रेडिएंट जो हैं ये आप सीधा सीधा इसके अंदर डाल दीजिए। ठीक है जी, ये आपने डाल दी। इसके साथ आप जो है ये क्रश्ड जिंजर और गार्लिक ये भी आप इसमें डाल देंगे। ठीक है जी। तो इस तरीके से आप इसको डाल के और इसको पकाएं, जैसे चाय बनती है इस तरीके से आपने इसको पकाना। और जब इसमें 1-2 उबाल आ जाए तो इसको उतार कर नीम गरम रख लीजिए। ठीक है, अभी आपको दिखाते हैं हम। ये बनने के बाद फिर हम इसको जो है वो पिलाएंगे, वो भी आपको दिखाते हैं किस तरीके से देना है इसको। तो बताते हैं अभी आपको। अच्छा जी, आप देख रहे हैं कि इसमें तकरीबन अब उबाल आ गया है हमारे कहवे के अंदर, काढ़े के अंदर। और जब ये उबाल आने लगे इसके अंदर तो आपने इसको तकरीबन 5-7 मिनट और पकाना है ताकि अच्छी तरह चीज़ों का असर जो है वो पानी में आ जाए। और उसके बाद इसको आपने ठंडा कर लेना। ठीक है जी, ठंडा कर लें, लेकिन इतना ठंडा नहीं करना कि बिल्कुल ठंडा हो जाए। इसको नीम गर्म रख लें आप, और नीम गर्म इसको आपने जो है वो अपने जानवरों को पिला देना है। अभी हम अपने फार्म पे इसको पिलाएंगे जानवरों को, तो आपको फ़र्दर दिखाते हैं। ठीक है जी, और हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, जो हमने कहवा बनाया था अभी और आपको बताया था कि उसको बकरों को हम देंगे, तो वो बकरों को हम अपने दे रहे हैं। इन बकरों को कुछ खांसी भी है, कुछ इनको ज़ुकाम भी है, इनकी नाक थोड़ी सी बह रही है, और समझे कि ठंड का असर है इनको। तो जब मौसम बदलता है तो ये लाजमी हो जाता है बकरों को। ठीक है ना। तो इसके लिए हम इनको जो है वो ये दे रहे हैं। तकरीबन हम
20-20 25-25 सीसी इनको देंगे फ़िलहाल। ठीक है जी, बस इस तरीके से आपने इसे भर लेना। अगर आपके पास सिरिंज नहीं है तो आप कोई भी सिरिंज ले लें और उससे आप इनको पिला दें, ये आराम से पी जाएंगे। ठीक है जी, एक सिरिंज और दे दें इनको। ये 20 सीसी की सिरिंज है, ये हम 2-2 सिरिंज इनको फ़िलहाल दे रहे हैं। एक दफ़ा अभी देंगे, एक दफ़ा फिर शाम में देंगे इनको। तो इससे इंशाल्लाह ये सेट हो जाएंगे। और ये टाइम टू टाइम आप दे सकते हैं इनको, जब आप समझ रहे हैं कि इनको खांसी हो रही है, नज़ला हो रहा है, थोड़ा सा ऐसा असर हो गया। गर्मियों में तो खैर नहीं होता, लेकिन सर्दियों में ज़्यादा होता है, जब मौसम बदल रहा होता है उस टाइम भी होता है। तो इनको आप जो है वो ये वाली रेसिपी जो हर्बल आपको बताई आप दे सकते हैं। तो इंशाल्लाह इससे बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि इंजेक्शंस तो आप लोग लगाते रहते हैं। इंजेक्शंस लगाना जो होता है वो ज़्यादा इंजेक्शंस लगाना भी अच्छा नहीं होता, उससे जिगर पे भी असर होता है। इनका हर्बल रेमेडीज़ का ये फ़ायदा होता है कि जानवर जो है वो डाउन नहीं होता, उसका जिगर ख़राब नहीं होता, और उसको आप कभी भी दे सकते हैं। ठीक है ना, और 2-3 दिन भी दे सकते हैं लगातार, 4 दिन भी दे सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो इस तरीके से आप इसको इंशाल्लाह इस्तेमाल कीजिए, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। बाकी आपको टाइम टू टाइम बताते रहेंगे, और भी रेमेडीज़ हैं तो इंशाल्लाह जो अपने जानवरों पे हम अप्लाई करते हैं तो जिनका अच्छा रिज़ल्ट होता है तो आपके साथ शेयर करते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।